This is my patient, Mr. Subodh. Okay, right? सर क्या प्रॉब्लम है आपको? नाक में बहुत प्रॉब्लम थी, छींक आती थी। नाक और मुंह से प्रॉब्लम थी और छींक आती थी। और क्या डॉक्टर ने बोला क्या है आपको? साइनसाइटिस की प्रॉब्लम है। ओपन टाइप का है, स्नीजिंग बाहर तक आपको जो है म्यूकस बाहर तक आता है, ठीक है। और ये ज़्यादा परेशान कब करता था आपको? रात में सुबह सुबह उठते थे। और कितनी बार यहाँ पर आए हो अभी तक? 4 बार। कितना आराम है आपको? पूरा आराम। कितना आराम होगा तब? पूरा मतलब 90% से ऊपर आराम आराम हो। अब नहीं दिक्कत होती है। चलिए मैं अभी आपका एक सीटिंग और करेंगे, उसके बाद मैं ये वीडियो आपका यूट्यूब पर डाल सकता हूँ। ठीक है सर, थैंक यू। नेक्स्ट सेशन हम स्टार्ट करते हैं। ओके। नेजल सेप्टल रिलीज। एक लंबी सांस लेना, रोक दो, छोड़ दीजिए सांस को। लूज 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 लूज, ढीला ढीला रखोगे। Mastoid, lower mastoid, release, लूज लूज छोड़ दो, लूज लूज छोड़िए, लूज छोड़ दीजिए, लूज हो ना, ढीला, सांस रोक लेना। Nostril navel